जंगल जंगल बाट चली है पता चला है जंगल जंगल पता चला है चटी पहन के पूर खिला है जंगल जंगल पता चला है चटी पहन के पूर खिला है एक परिंदा है शर्मिंदा खाबो नंगा खाइट से दो अंडे के अंदर खाबो जंगा जंगल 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 पता चला है चटी पहन के पूर खिला है हमारा घर एक छोटे से नन्ने से ग्रह पर बसा है ये ग्रह हम सबको अपनी गोद में लिये हुए घूम रहा है और इस विशाल ब्रह्मांड में जीवन की उपस्तिती का परिचे दे रहा है इस ग्रह पर अनेक जीव जनतु है जो जिन्दा रहने के लिए कोई भी कसर बाकी नहीं रखते कुछ जीव मासा हरी होते हैं तो कुछ फूल पत्ते खाकर शाका हरी जीवन बिताते हैं पर ये सब आपस में मिल जुल के रहते हैं हम सभी प्राणी पेड पौधे जिस ग्रह पर साथ साथ रहते हैं उसे प्रत्वी कहते हैं जानवर और मनुश्य दोनों को मिलकर रहना होगा ये याद रखना होगा कि कहीं अपने स्वार्थ के लिए ये सुन्दर जंगल नश्ट ना हो जाए अरे छोड़ो ये सब बातें इसकी समझ में नहीं आएगी बहुत छोटा है अबी लगता है इस नीदा रहे आवादी और सभीता से दूर कितने मजी से सो रहा है डर किसे कहते हैं ये मासूम जानता तक नहीं बड़ा होकर हमारा बेटा हमारे पज्चिन पर चलेगा और इस जंगल से दोस्ती करके प्रकृती को नश्ट होने से बचाएगा है ना लो चलते हैं इसके उठने से पहले ही जंगल से मिट्टी और जलके नमूने ले आते हैं आराम से सोना यहां हवा और पानी में कितनी ताजकी है है ना मैं अभी कुछ नहीं कह सकता पहले मुझे मिट्टी और पानी की नमूनों को जाचना होगा कि कहीं प्रदूशान का जहर यहां तक तो नहीं पहुँच गया उा जाचना है बाप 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 आदमभू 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 मुझे इंसानों से नफरत है वो रहा, माँ, हमारी गायबू उठाने जा रहे तो नी चलाओ, चल्दी तबाकी तबाके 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 हाँ हाँ, क्या है शेर खान मनुष्य की गंध आ रही है जाकर ढूंडो उसे पर आप मनुष्य का सिकार नहीं कर सकते यह नियम के विरुद्ध है यह जंगल के नियम के खिलाफ है शेर खान यहां के नियम मैं बनाता हूँ, क्या समझे, जाओ समझ गया, जाता हूँ शेर खान लगता है आदमी का बच्चा है ओहो रुख भी जाओ, क्या कर रहे हो छोड़ो यह तो पागल कर देगा अब तुम घर जाओ अरे बाबा अब ये रोना बंद भी करो ओ तो तुम्हें ये खेल अच्छा लग रहा है जरा ठीक से बड़े किस्मत वाले हो जो मुझ जैसे सीधे साधे अजगर के पलने पड़े अजगर न अच्छा होता है न बुरा निरबर इस पर करता है कि पेट खाली है भा ना ना भालू हमें बदना मत करो मैं जंगल के काईदे कानून जानता हूँ मेरे साथ क्या होगा अगर मैंने मनुष्यों को खाना शुरू किया यह तो मनुष्य का बच्चा है मैंने तो पहले मनुष्य को इतने करीब से कभी नहीं देखा कितना प्यारा बच्चा है सभी प्राणी बच्चपन में प्यारे लगते है बड़ा होकर यह जंगल के लिए खत्रा बन सकता है लगता है तुम ठीक कहते हो इसके माता पिता इसे ढून रहे होंगे इसे फौरन सुरक्षित जगे ले जाना चाहिए हाँ खयाल बुरा नहीं है कहा रुको कहा जा रहे हो यह अब तुम्हारा है जो करना है सो करो पर मैं अकेले क्या कर सकता हूँ मैं बगिरा को बुला कर लाता हूँ वो मनुशों के बारे में अच्छी जानकारी रखता है वादा करो तुम बगिरा को लेकर तुरंत वापिस आओगे और रास्ते में रुकोगे नहीं सोने के लिए कोशिश करूँगा आ बेचरा तैरा मुन्ना मेरा बेटा कहा चला गया मौगली क्या हुआ यह नहीं है मैं उसे यहां सोता हुबाद छोड़ गए थी उसके पालने में कहा गया क्या पता शाहिए जंडल की दरफ चला गया हो कौन है मैं हूँ कैसे हो बगीरा क्या बात है हमें एक मनुष्य का बच्चा मिला है जंगल में जंगल में और मनुष्य का बच्चा हाँ इस वक्त वो भलू के पास है लेकिन हमें उसे फोरण जंगल के बाहर करना होगा पता नहीं क्या मुसीबत आ जाए मुझे तुमारी मदद चाहिए इसलिए कि कभी मनुष्यों ने मुझे पाला था हाँ लेकिन जंगल में तो तुम्हें सभी अपने दोस्त की दर समझते हैं ना मुझे किसी की दोस्ती की जरूरत नहीं पर सुनो बगीरा शेर खान हाँ लगता है तुमारे उस मनुष्य के बच्चे ने गडबड शुरू कर दी है क्या करे बच्चे के माबाप को जंगल से ढून कर निकालो कहीं उन पर शेर खान की निजर न पड़ जाए तुमारे बच्चे को मुझे और भी काम है यहां सभी कुछ एक साथ क्यों होता है इस शुर का मतलब मुसीबत शेर खान आ रहा है उठो, जागो, हमें यहां से जाना होगा पर कहा गया मेरा बेटा मोगली मोगली मोगली, कहा हो तुम की दड़ क्या किया है तुम्हें मोगली के साथ जवाब दो, बोलो वो कहा है कहा है, कहा है मेरा बेटा, बोलो एक और जंगली जान पर इदर आ रहा है पर मोगली का क्या होगा बेना बंदुग के हम कुछ नहीं कर सकते वापस चलो पर मेरा बेटा रो मत, हम वापस फिर आएंगे उसे ठूणने मैं वादा करता हूँ, चलो चली चलो बेन, चली चलो शेर खान, मैंने ढूंड लिया ओन मनुष्यों को हाँ, अब आएगा मसा अगर तुम आदमी का शिकार करोगे तो वे लोग हम पर हमला कर देंगे पघीरा और यही जंगल का नियम है कि हम जैसे जानवर मनुष्य का शिकार नहीं करेंगे, क्या तुम्हें याद नहीं भूल गें? मुझे परवा नहीं जानता हूँ, फिर भी चेताओं नहीं देने आया था बेतर होगा कि तुम खरगोश काई शिकार करो क्या कहा तुमने? शेर खान, समय मत गवाओ वरना वो लोग हाथ से निकल जाएंगे अगर तुम मुझे रोकना चाहते हो तो नीचे उत्रो बघीरा तुम्हारी मर्जी मेरे पास समय नहीं है हाहा आँ! मुझे आजगर ने जखर दिया यह आजगर है अरे डरों नहीं से ठीकी में एक जंग भी पे लिए आओ चरह आज़े इस आज़के थे कि यह मनुष्ट तेज क्यों नहीं दोड़ सकते हैं पगीरा नीचे उत्रों पगीरा शेर खान क्या है कहीं से एक और मनुष्ट की गंधा रही है छोटे बच्चे की छोटे बच्चे की शेर खान नहीं दिख रहा है लगता है पीछा करना छोड़ दिया खला तैन दुआ बाग चलो नहीं अरे यह तो बहुत बुरा हुआ अरे भालू तुम कहां भागे जा रहे हो तब बागी हटो जल्दी मैं जल्दी में हूँ अच्छा अब पता चला मनुष्य का बच्चा कैसा देखता है देखो बच्चू अब सीधे घर चले जाओ जाओ सीधे जाओ सीधे जाओ सीधे घर देखो तबाकी मैं तुम्हें मनुष्य का शिकार नहीं करने दूँगा शेर खान हाँ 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 प्रिंदे तुमो अरे ये तो मनुष का बच्चा है ये कहां से आया लगता है बेचारा जंगल में रास्ता भूल गया है कितना प्यारा है देखो कैसे दूद पी रहा है बिलकुल हमारी बच्चों की तरह लगता है बेचारा भूखा है इसकी तबियत तो ठीक है ये तो शेर खान की आवाज है बच्चों को जल्दी से गुफा में ले चलो चमेली हाँ यहाँ पर एक मनुष्य का बच्चा है मैं लेने आया हूँ ये तुम्हारा शिकार का अड़्डा नहीं निकल जाव यहां से ये मेरा शिकार है मुझे देदो नहीं मिलेगा तुम्हारी ये मजाल तुम्हारी ये जुरत मुझे वो आदमी का बच्चा देदो नहीं मिलेगा वो हमारे परिवार का सदस बन चुका है तुम्हारे परिवार का चले जाओ हमें अकेला छोड़ दो शेर खान ठीक है मैं तुम्हें एक बार फिर चेतावनी दे रहाओ मोतीव तुम्हें इसका मजा चखाऊंगा वो मनुष्य का बच्चा मेरा शिकार है मैं उसे नहीं छोड़ूंगा कभी रही तुम्हें लगता है हम इसे पाल सकेंगे पर तुमने तो फैसला कर लिया है चमेली क्यों हाँ मैं इसे पालूंगी तो तुम इस मनुष्य के बच्चे को पालना चाहती हो यह हमारी विरादरी का नहीं है इसे यहां रखके हम मुसिबत में पड़ सकते हैं शेर खान इसके पीछे पड़ा है शायद इसलिए कि इसके माबाप मर गए हैं क्या इस हाल में इसे अकेला छोड़ देना ठीक होगा शेर खान मुसिबत करेगा ठीक है इसे नदी में फेक देते हैं अपनी पंचायद से इसका फैसला करवाते हैं जैसा कि आप जानते हैं इस बच्चे को मोती और उसका परिवार तभी गोद ले सकता है जब हमारी बिरादरे के दो सदस से राजी हो जाएं लेकिन मोती और चमेली को छोड़ कर जबाब दीजे आप सबको ये मन्जूर है बोलो मन्जूर है अब क्या होगा? तो बच्चा यहां सुरक्षित है मुझे बड़ी खुशी होगी कि मेरी भी रायमान ली जाए शांती भालू हमारा अच्छा दोस्त है वो जंगल के कानून और नियम का पालन भी करता है हमें इसकी बात शांती से सुननी चाहिए बहुत शुक्रिया सरपंच दोस्तों मनुष्यक के बच्चे से हमें कोई नुकसान नहीं होगा मैं आश्वासन देता हूँ ये बेचारा तो केवल हमारे बच्चों के साथ खेलना चाता है आप देख सकते हैं ना तो इसके पंजे है ना तो इसके नुकेले दात है आपको इससे डरने की कोई जुरूरत नहीं धन्यवाद भालू भई, मैं तो इस बच्चे के साहसे दंग रह गया पर हमें एक और सदस्टी के हाँ चाहिए मैं कुछ कहूँ हाँ मैं वैसे तो मुझे आप लोगों की बिरादरी में बोलने का हक नहीं है परंतु जंगल के नियम के अनुसार मैं आपको इस बच्चे के बदले में एक भैस या कोई और जानुवर देने को तयार हूँ अच्छा ठीक है बगीरा पर तुम बच्चे के साथ करोगे क्या मुझे विश्वास है कि भालू इसका पूरा ख्याल रखेगा क्यों भालू कौन मैं क्या तुम्हें भैस का उपहार स्विकार है शांते लेकिन क्यों बगीरा इस बच्चे के माता पिता मर चुके है क्या तुमने मारा उने नहीं लेकिन वो सब मेरी गलती से हुआ सुनो सब बगीरा शेर खान को मनुश्यों का शिकार करने से रोकने की कोशिश कर रहा था तब ही वो दुरगटना हुई बगीरा तुमने ऐसा क्यों किया? क्यों कि बगीरा नहीं चाहता था कि हम पर कोई विबत्ती आए है न बगीरा? मैंने ठीक किया बगीरा अब तुम्हें शर्माने की कोई जुर्रत नहीं, मोती जो कह रहा है, ठीक कह रहा है क्या तेह हुआ, आप लोगों को भैंस विकार है या नहीं? सर पंच मैं सुन रहा हूँ, बगीरा हमारा मित्र है, और इसने हमारे हित में ये कदम उठाया हम लोग बच्चे के बदले भैंस ले लेंगे, किसी को अइतराज हो तो सामने आए, बोलो भाईयों, अब मनुष्य का ये बच्चा इस जंगल का एक सदस से बन गया है पर हम इसे क्या बुलाएं? मैंने सुना था, इसके माबाप इसे मोगली कहकर पुकार रहे थे मोगली, बड़ा प्यारा नाम है मोगली, भालु और बगीरा को धन्यवाद दो जंगल जंगल पाट चली है पता चला है जंगल जंगल पाट चली है पता चला है अरे चड़ी पहन के फूल खिला है जंगल जंगल पता चला है चड़ी पहन के फूल खिला है सोच रहा है बाहरा फिर क्यों निकला है जंगल जंगल पता चला है जंगल जंगल पता चला है चड़ी पहन के फूल खिला है जंगल जंगल पता चला है जंगल जंगल पता चला है